हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। भाई आज की जो हम वीडियो बना रहे हैं ना, एक बहुत अच्छे और इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहा हूं मैं आप लोगों के सामने। आप लोगों ने ना एक चीज़ बहुत सुनी होगी गाड़ी में कि ऑल्टरनेटर होता क्या है, राइट। अब ये लोगों ने सुनी तो है और इसके बारे में बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन भी है कि ऑल्टरनेटर एक्चुअली होता क्या है, उसका काम क्या होता है। अब मेरे को आप एक चीज़ बताओ, आप में से कितने लोग ऐसे चीज़ समझते हैं कि जो हमारी गाड़ी में इलेक्ट्रिकल एसेसरीज होती है ना, जितनी भी जो हम यूज़ करते हैं सब, वहाँ से उसको पावर सप्लाई आता कैसे। अब मोस्ट ऑफ द लोगों का आंसर ये होगा, जो लोग समझते होंगे कि भाई जो ये पावर जो सप्लाई होती है ना, जो इलेक्ट्रिसिटी आती है, ये आती है हमारी बैटरी से, राइट। अब भाई देखो, ये जो सप्लाई है ना, ये जो बिजली की सप्लाई है, ये एक्चुअली बिजली की जो सप्लाई है वो हमारा बैटरी नहीं करता है, वो उसका काम होता है ऑल्टरनेटर का। अब सबसे पहले आप लोगों को मैं बताता हूँ कि एक्चुअली ऑल्टरनेटर होता क्या है, एक सिंपल सरल भाषा में। देखो, हमारा जो इंजन है, गाड़ी में जो इंजन यूज़ कर रहे हैं, वो इतना कैपेबल नहीं है या उसका ये काम नहीं है कि वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सके, राइट। तो उस काम को सरल बनाने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए काम आता है ऑल्टरनेटर का, जो करता है हमारे इंजन की जो मैकेनिकल एनर्जी है ना, मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर। तो ये इसका सिंपल सा फंडा है ऑल्टरनेटर का काम करने का, कि वो मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर। तो ये तो हमारी बात हो गई सिंपल कि भाई ऑल्टरनेटर होता क्या है। अब हम बात करते हैं कि ऑल्टरनेटर जो होता है ना, उसका जो मेन जो फंक्शन होता है वो क्या है, ऑल्टरनेटर यूज़ क्यों करते हैं। भाई हमारी गाड़ी के अंदर जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम जो होता है वो 3 चीज़ों से मिलकर बनता है कंप्लीट, राइट। सबसे पहला हो गया हमारा ऑल्टरनेटर, दूसरे नंबर पे आता है हमारा जो वोल्टेज रेगुलेटर, और तीसरे नंबर पे हमारी जो है गाड़ी की बैटरी। ये 3 चीज़ मिलके पूरा एक कंप्लीट सिस्टम जो होते हैं इलेक्ट्रिकल सिस्टम, वो तैयार करते हैं। तो भाई बात करते हैं कि जो इलेक्ट्रिकल जो सिस्टम है वो कंप्लीट तो हो गया इन तीनों से। अब बिजली बनते कैसी है, तो भाई देखो, आपका जो ऑल्टरनेटर है ना, ऑल्टरनेटर के अंदर भी 2 चीज़ें होती हैं। एक तो होगा आपका स्टेटर, दूसरे को बोलते हैं रोटर। बहुत ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप ये मान के चलो कि ये 2 चीज़ जो होते हैं ना, ये 2 चीज़ जब फंक्शन करते हैं तो ये रेस्पॉन्सिबल होते हैं हमारी गाड़ी का जो ऑल्टरनेटर हो, जो यूज़ करते हैं, ऑल्टरनेटर यूज़ करते हैं उसको परफॉर्म करने के लिए। अब जो ये स्टेटर और जो रोटर, मैंने आपको 2 चीज़ बताई हैं, ये मैग्नेटिकली और आपस में जो होगा ना, ये क्या होगा, ये मूव करेंगे। तो इनके मूव करने के कारण हमारी गाड़ी के अंदर जो करंट है वो प्रोड्यूस होगा। अब आपने सुना होगा करंट 2 तरीके होते हैं, एक एसी डीसी, मतलब ऑल्टरनेटिंग करंट और डायरेक्ट करंट, राइट। अब ये जो करंट जो प्रोड्यूस करता है ना, ये प्रोड्यूस करता है गाड़ी के अंदर ऑल्टरनेटिंग करंट, एसी। तो जो एसी होता है वो डायरेक्टली यूज़ नहीं होगा इन इलेक्ट्रिकल एसेसरीज को ऑपरेट करने के लिए। तो अब इसके बाद फंक्शन होता है, इस ऑल्टरनेटिंग करंट को, एसी को कन्वर्ट किया जाता है डीसी के अंदर। तो ये जो डीसी करंट होता है, ये रेस्पॉन्सिबल होता है पूरा का पूरा काम करने के लिए, राइट। तो अब डीसी जो है हमारा करंट प्रोड्यूस हो गया, डीसी करंट बन गया है। अब ये जो डीसी करंट है ये जाएगा सीधा का सीधा बैटरी में, ये बैटरी को चार्ज करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। बात क्लियर हो गई। अब एक चीज़ आपने देखी होगी या सुनी होगी, जब भी हम अपनी गाड़ी में या मतलब कोई भी बैटरी आप चार्ज करते हो ना, या इवन अपना स्मार्टफोन भी यूज़ करते हो, जब चार्ज करते हो तो उसके अंदर 2 चीज़ होती हैं। देखो, एक ओवर चार्जिंग और एक आपकी जो होती है अंडर चार्जिंग। मतलब अगर बैटरी ज़्यादा चार्ज हो जाए तो समस्या, बैटरी ख़राब होने के चांसेस बनते हैं, और अगर अंडर चार्जिंग रह जाए, चार्जिंग कम पहुँचे, तो समस्या कि जब बैटरी पूरी चार्ज नहीं होगी तो वो अपना जो फंक्शन है वो पूरा नहीं कर पाएगा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर रोल आता है हमारा वोल्टेज रेगुलेटर का। वोल्टेज रेगुलेटर जो होता है ना, वो वोल्टेज को रेगुलेट करता है, मतलब कांस्टेंट सप्लाई रखता है कि ताकि आपकी जो कितना अमाउंट में आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी है, जो करंट है, जो डीसी है, वो जाना चाहिए आपकी बैटरी के अंदर, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ चार्जिंग, राइट। तो ये जो हमारा वोल्टेज रेगुलेटर है, ये क्या करता है, पावर सेंड करता है हमारा ऑल्टरनेटर में। तो ऑल्टरनेटर फिर एक कांस्टेंट पावर ऑफ सप्लाई जो होता है, जो करंट होता है, वो सेंड करता है बैटरी के अंदर, ताकि बैटरी जो है वो सफिशिएंट अमाउंट में चार्ज हो, ठीक। तो अब यहाँ तक प्रोसेस बिल्कुल सिंपल ये ऑल्टरनेटर का होता है कि करंट कैसे प्रोड्यूस होता है, बैटरी तक कैसे जाता है और कौन सा करंट यूज़ होता है। तो देखो, ये बिल्कुल सिंपल फंडामेंटल है इसका ऑल्टरनेटर का, कि ऑल्टरनेटर ही रिस्पॉन्सिबल होता है आपकी गाड़ी में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, वो डायरेक्टली बैटरी नहीं करता है।
तो अब ये तो बात होगी ऑल्टरनेटर होता क्या है और इसका फंक्शन क्या होता है, काम कैसे करता है। अब इसमें मेन इंपॉर्टेंट एक चीज़ ये आती है भाई कि क्या आप ऐसे सिम्टम्स अगर आप अपने दिमाग में रखोगे, आप पहचान जाओगे कि आपका अगर ऑल्टरनेटर कभी फेल हो गया। वैसे जो ऑल्टरनेटर होता है वो उतनी जल्दी फेल नहीं होता, क्योंकि ऑल्टरनेटर की जो लाइफ होती है, जो उसका लाइफ स्पैन होता है वो 7 से 10 साल जो होता है प्रिडिक्ट होता है एक नॉर्मल यूसेज के अंदर। उसमें देखो मीनवाइल उससे पहले क्या होता है, कोई बहुत बड़ी मेंटेनेंस की जरूरत नहीं पड़ती, जस्ट एक प्रिवेंटिव जो मेंटेनेंस होती है, रेगुलर चेकअप होता है वही करना पड़ता है, उसके अलावा कुछ भी उसमें करने की जरूरत नहीं होती है। तो 4 इंपॉर्टेंट में आपको मैं ऐसे फैक्टर बताऊंगा जो अगर आप दिमाग में रखोगे या आपको पता होना चाहिए, आप ये मतलब फाइंड आउट कर सकते हो इजीली कि यार ऑल्टरनेटर में कुछ समस्या तो नहीं है, राइट। तो देखो सबसे पहला आपको जो मैं इसका जो कॉज होता है, जो इफेक्ट होता है ना, वो बताता हूँ कि अगर कभी आप अपनी गाड़ी स्टार्ट करते हो, ठीक है, और गाड़ी जो होती है ना वो स्टार्ट करने में प्रॉब्लम करती है। देखो कभी कभी आप एक बार सेल्फ मारते हो, इग्निशन ऑन करते हो, ठीक है, चाबी घुमाते हो, तो कभी कभी होता है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। वंस इन अ वाइल चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर ये प्रॉब्लम पर्टिकुलर ये प्रॉब्लम एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम और आपको लगातार ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है ना, तो भाई समझ जाओ कि कहीं ना कहीं ऑल्टरनेटर में दिक्कत है। बट ये जरूरी नहीं है कि ऑल्टरनेटर फेल हो, क्योंकि उसमें बैटरी का इशू भी हो सकता है। तो आप अपने मैकेनिक से कंफर्म करा सकते हो कि ऑल्टरनेटर में है प्रॉब्लम है या हमारी बैटरी में। सेकंड जो इफेक्ट या सिम्टम होगा वो ये होगा कि हमारी गाड़ी में जो डैशबोर्ड में जो इसमें जो आपका जो जितनी भी जो लाइटें होती है ना डैशबोर्ड के अंदर, ये सब जितनी भी जो रात को जो लाइटें ग्लो होती है ना, अगर ये लाइट आपको डिम लगी एज कंपेरेटिवली जो नॉर्मल उनकी जो इंटेंसिटी होती है ग्लोइंग की, अगर उसके कंपेरेटिवली आपको कम लगी ना कि भाई ये कम ग्लो करने लग रही हैं या वो फ्लक्चुएट कर रही हैं, तो भाई आप समझ जाना कि ये कहीं ना कहीं ऑल्टरनेटर का फॉल्ट है। तो ये एक दूसरा सिम्टम्स हो गया कि आप आसानी से पकड़ सकते हो कि कहीं ना कहीं ये जो फॉल्ट आ रहा है ये ऑल्टरनेटर का हो रहा है, राइट। और तीसरा जो सिम्टम होता है वो ये है कि आपको पता है कि आप जो ये एसेसरीज यूज करते हो ना अपनी गाड़ी के अंदर, सपोज करो आप ये, मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ कि जो फुल ब्लास्ट पे आप चीज को यूज करोगे, सपोज करो आप अगर फैन को यूज कर रहे हो, सपोज करो आपने अपना फैन को दूसरे या थर्ड नंबर पे ऑपरेट किया, तो अगर आपको ये फील हुआ कि नहीं दूसरे नंबर पे तीसरे नंबर पे इसकी जो स्पीड है या तो उतना जो आउटपुट जो थ्रो है वो नहीं आ रहा है, तो भाई ये चीज समझ जाना कि पीछे से कहीं ना कहीं ऑल्टरनेटर का प्रॉब्लम है, क्योंकि इसका मतलब हल्की सी वोल्टेज ड्रॉप आउट हो रही है। अगर वोल्टेज ड्रॉप आउट हो रही है तो इसका मतलब ऑल्टरनेटर ठीक काम नहीं कर रहा है और इसकी वजह से बैटरी फुल आपकी जो है चार्ज नहीं हो रही है। और भाई चौथा सिम्टम जो है वो ये है कि अगर आपकी कार में जो बैटरी लगी है वो बार बार आपको लग रहा है कि इसको बूस्ट करने की जरूरत है। बूस्ट करने का मतलब उसको निकाल के आप चार्ज कर रहे हो, तो इसका मतलब अगर वो चार्ज हो रही है, प्रॉपर करंट होल्ड कर रही है, इसका मतलब बैटरी का फॉल्ट नहीं है, वो फॉल्ट आ जाएगा आपका ऑल्टरनेटर का। अगर आपकी बैटरी जो है चार्ज को होल्ड करके नहीं रख पा रही है ना, वहां पे प्रॉब्लम आ जाती है आपकी बैटरी के अंदर, राइट। तो ये एक सिम्टम्स हो गया जानने के लिए कि आपके ऑल्टरनेटर में प्रॉब्लम है। अगर आपकी बैटरी आप बार बार उसको जो है चार्ज अप कर रहे हो, उसको बूस्ट कर रहे हो बार बार, राइट। तो भाई ये 4 मेजर जो सिम्टम्स है ना, ये आप इनसे आसानी से पता लगा सकते हो कि हाँ कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हमारे ऑल्टरनेटर में प्रॉब्लम है, इसको रिप्लेस करने की जरूरत है, राइट। तो भाई आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मैंने बहुत सिंपल तरीके से कोशिश करी है आप लोगों को समझाने के लिए। होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है। तो अगर इस तरीके का कंटेंट आपको पसंद आता है तो प्लीज़, आपको पता है आपको करना क्या है, प्लीज़ लाइक द वीडियो, शेयर द वीडियो और सब्सक्राइब द चैनल। टिल देन बाय बाय, जय हिंद।